एक दिन की बात है, छोटा मस्तीखोर आरव अपने कमरे में शेर की तरह दहाड़ रहा था। वो कभी बिस्तर पर कूदता, कभी चादर ओढ़कर भालू बन जाता, कभी तकिए से लड़ाई करता। मम्मी ने कहा, आरव अब बहुत हो गया, चुपचाप सो जाओ। लेकिन आरव तो जंगल के राजा बना बैठा था। वो पेड़ों पर चढ़ा, झील में उछला और जंगली जीवों के साथ तितली की पीठ पर उड़ता रहा। उन्होंने मिलकर एक पेड़ का घर बनाया जिसमें फर्श बादलों से बना था और दीवारें फूलों से। उस रात जब सब सो रहे थे, कमरे की दीवारें हिलने लगी, बिस्तर के पास से घास उग आई, छत से बेलें लटकने लगी और अचानक उसका कमरा एक घने जादुई जंगल में बदल गया। आरव ने अपनी आंखें मली, लेकिन ये सपना नहीं था। सामने से एक नाव आ रही थी, एक पेड़ की बनी नाव। उस पर लिखा था वाइल्ड थिंग्स की सवारी। जैसे ही आरव उतरा, सभी जंगली जीव बोले, तुम हमारे नए राजा हो। आरव ने आंखें चौड़ी की, मैं? हाँ, क्योंकि तुम सबसे ज्यादा शरारती लगते हो, एक बड़ा सा जीव बोला जिसकी पीठ पर नीलगिरी के पत्ते लगे थे। फिर एक दिन सबने मिलकर एक खेल खेला, जो सबसे मजेदार सपना लाएगा वो जीतेगा। आरव ने आंखें बंद की और अपने सपने में उसने वो सब देखा जो उसने कभी चाहा था। चॉकलेट का फव्वारा, नीले सूरज का उगना और एक खिलौनों की रेलगाड़ी जो हवा में उड़ती थी। सब हंस पड़े और बोले, ये तो सबसे बढ़िया सपना है। लेकिन कुछ देर बाद आरव चुप हो गया। उसे अपनी मम्मी की याद आने लगी, उसकी गर्म गोद, उसका वो गुड नाइट वाला किस। कुछ तो छूट रहा था। जंगली जीवों ने पूछा, क्या हुआ हमारे राजा को? उस रात जब सब सो रहे थे, कमरे की दीवारें हिलने लगी, बिस्तर के पास से घास उग आई, छत से बेलें लटकने लगी और अचानक उसका कमरा एक घने जादुई जंगल में बदल गया। आरव ने अपनी आंखें मली, लेकिन ये सपना नहीं था। सामने से एक नाव आ रही थी, एक पेड़ की बनी नाव। उस पर लिखा था वाइल्ड थिंग्स की सवारी। आरव बिना कुछ सोचे नाव पर चढ़ गया। नाव बहते बहते बहुत दूर ले गई, एक ऐसी जगह जहां कोई स्कूल नहीं था, कोई ब्रश करने की जरूरत नहीं थी और सबसे मजेदार बात, वहां थे जंगली जीव। ये जीव बड़े बड़े थे पर डरावने नहीं। उनके शरीर पर रंग बिरंगे फर थे, आंखें बड़ी बड़ी चमकती थी और दांत तो ऐसे जैसे इमली के बीज हो। लेकिन सब बहुत मजेदार थे। कुछ उल्टा चल सकते थे, कुछ पेड़ की टहनियों पर झूल सकते थे और एक तो बस हंसते हंसते लौट-पोट हो जाता था। जैसे ही आरव उतरा, सभी जंगली जीव बोले, तुम हमारे नए राजा हो। आरव ने आंखें चौड़ी की, मैं? हाँ, क्योंकि तुम सबसे ज्यादा शरारती लगते हो, एक बड़ा सा जीव बोला जिसकी पीठ पर नीलगिरी के पत्ते लगे थे। आरव को तो मजा आ गया। वो ताज पहनकर चिल्लाया, चलो शुरू हो जाए जंगल की पार्टी। और फिर क्या, वहाँ बांस के ढोल बजे, पत्तों की पगड़ियां बनी और सबने मिलकर रात भर डांस किया। वो पेड़ों पर चढ़ा, झील में उछला और जंगली जीवों के साथ तितली की पीठ पर उड़ता रहा। उन्होंने मिलकर एक पेड़ का घर बनाया जिसमें फर्श बादलों से बना था और दीवारें फूलों से। फिर एक दिन सबने मिलकर एक खेल खेला, जो सबसे मजेदार सपना लाएगा वो जीतेगा। आरव ने आंखें बंद की और अपने सपने में उसने वो सब देखा जो उसने कभी चाहा था। चॉकलेट का फव्वारा, नीले सूरज का उगना और एक खिलौनों की रेलगाड़ी जो हवा में उड़ती थी। सब हंस पड़े और बोले, ये तो सबसे बढ़िया सपना है। लेकिन कुछ देर बाद आरव चुप हो गया। उसे अपनी मम्मी की याद आने लगी, उसकी गर्म गोद, उसका वो गुड नाइट वाला किस। कुछ तो छूट रहा था। जंगली जीवों ने पूछा, क्या हुआ हमारे राजा को? आरव ने धीरे से कहा, अब मुझे घर जाना है, मेरी मम्मी मेरा इंतजार कर रही होगी। सारे जंगली जीव उदास हो गए। लेकिन तुम हमारे सबसे प्यारे राजा हो। आरव मुस्कुराया, राजा बनकर मजा आया, लेकिन मम्मी के पास होना सबसे अच्छा है। जंगली जीवों ने उसे गले लगाया और उसके लिए नाव तैयार की। सब ने मिलकर कहा, कभी भूलना मत, जंगली चीजें हमेशा तुम्हारी दोस्त रहेंगी। आरव नाव पर चढ़ा और नाव धीरे धीरे उसे उसी रास्ते से वापस ले गई। हवा में फूलों की खुशबू थी, पानी पर तारों की छाया थी और जंगली जीवों की आवाजें दूर तक गूंज रही थी। जब वो अपने कमरे में पहुंचा तो सब कुछ वैसा ही था, लेकिन अब कमरे में एक मिठास थी। तकिए के पास रखा था गरम दूध और मम्मी का एक नोट, गुड नाइट मेरे राजा। आरव मुस्कुराया, तकिए में सिर छिपाया और धीरे धीरे जंगली सपनों में फिर से खो गया। सारे जंगली जीव उदास हो गए, लेकिन तुम हमारे सबसे प्यारे राजा हो। आरव मुस्कुराया, तकिए में सिर छिपाया और धीरे धीरे जंगली सपनों में फिर से खो गया।